सो गाइस ये रही फुटबॉल कैपेसिटी मतलब किपस्टा की। और गुड इवनिंग गाइस, यू वॉच सिवाना फुटबॉल क्लब। जा रहा हूँ मैं ग्राउंड पे। वहाँ पे हमने नए नए गोल पोस्ट बनाए हैं। पिछले वाले जो गोल पोस्ट हमने बनाए थे वो थे पाइप्स के CBB पता नहीं कौन सा पाइप था, CBB पाइप्स PP पाइप पता नहीं क्या। हमने सिखाया था कि कैसे पाइप से गोल पोस्ट बनाए जाते हैं और कैसे पाइप से गोल पोस्ट बनाए जाते हैं, कैसे नेट बना जाता है, ठीक है ना। तो उसमें कम से कम 8000 व्यूज़ आ चुके हैं अभी तक और वो सबसे बड़ी वीडियो है मेरी जिसमें 8000 व्यूज़ है, मतलब सबसे ज़्यादा व्यूज़ उसमें ही, ठीक है। तो आगे बात करता हूँ मैं। तो गाइस अभी दिखाता हूँ मैं आपको जो हमने उससे भी बड़े गोल बनाए हैं लोहे वाले, वो मैं आपको दिखाता हूँ। पहले मैं दादी को जरा कुछ सामान दे दूँ, चाची का दादी को कुछ सामान है उसको देखता हूँ, ठीक है। चलते हैं वहाँ पे, ओके बाय। सो गाइस मैं आपको दिखाता हूँ गोल पोस्ट। इसमें कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आने चाहिए। और सो गाइस जो आपके सामने बंदे दिख रहे हैं ना, ये कैमरे में बिल्कुल नहीं दिखाई देंगे क्योंकि ये सब ऐसे हैं, मेरे सब्सक्राइबर्स हैं। सो मैं आपको दिखाता हूँ गोल पोस्ट। सो गाइस ये जो गोल पोस्ट मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है ना। इसमें हमने सबसे पहले क्या रेड ऑक्साइड पता नहीं क्या बोल रहे थे बच्चे, वो लगाया हमने। फिर हमने इसमें वाइट पेंट करा जो कि आया होगा 270 के अप्रोक्स, ठीक है ना। वो भी हमने सूखने के लिए रखा बट वो अभी तक सूखा नहीं है। बारिश भी आने वाली है, बारिश आएगी तो फिर सारा वेस्ट हो जाएगा। मैं आपको दिखा लेता हूँ गोल पोस्ट कैसे बने। अब इनको सीधा हमने गाड़ना है ग्राउंड में, ठीक है ना। तो मैंने आपको ग्राउंड बनते हुए दिखा दिया है, सब कुछ दिखा दिया। अब गोल पोस्ट बनते हुए दिखा रहा हूँ। सो लेट्स गो। तो गाइस देख रहे हो आप गोल पोस्ट कितना बढ़िया तरीके से हमने बनाए हैं, पेंट भी करे हैं। तो गाइस हम गोल पोस्ट को उस नए ग्राउंड पे गाड़ेंगे, मतलब लगाएंगे और फिर आपको मैं दिखाऊंगा वीडियो में, छोटी छोटी सारी वीडियोस। सो गाइस मैंने आपको गोल पोस्ट तो दिखा दिए, लोहे वाले बड़े वाले। अब मैं आपको दिखाता हूँ अनबॉक्सिंग किसकी, हमारी न्यू फुटबॉल की अनबॉक्सिंग, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट। ये 2 फुटबॉल मंगाई थी मैंने, आइजवे से मंगाई थी 2 फुटबॉल। और भाई बहुत ही मस्त है, हाथ में पकड़ने में ऐसे गुदगुदी सी लग रही है, मतलब ऐसे लग रहा है कुछ गुद्दा है इसके अंदर। बढ़िया क्वालिटी की एकदम मस्त फुटबॉल। और इसका नाम क्या है, कीपिस्टा पता नहीं क्या, कीपिस्टा करके नाम है इसका, कीपिस्टा ही लिखा हुआ है वैसे तो, ठीक है। साइज़ आपको मैं दिखा देता हूँ गाइस, 5 है। क्वालिटी फुटबॉल है गाइस, बढ़िया फुटबॉल है, आप इसे खरीद सकते हैं। और इसका जो प्राइस है एक फुटबॉल का वो है 700, ठीक है ना गाइस। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, इसका प्राइस है 700 एक फुटबॉल का। और ये दूसरी फुटबॉल है, ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये पैकिंग है और इसकी गारंटी वारंटी कुछ है शायद, अगर ये ख़राब निकली तो ये वापस हो सकती है, तो आप एक बार देख लीजिए। गाइस इसमें स्टिचेस भी नहीं है, मतलब धागे वागे से नहीं है, अंदर से मिल रहा है, अंदर से सिली हुई है, धागे वागे बिल्कुल भी नहीं है। और एक क्वालिटी फुटबॉल है, बहुत टाइम तक चलने वाली है। तो अगर आपको फुटबॉल खरीदनी है तो आपका इसका जो मैं लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको, तो आप वहाँ से ऑर्डर कर सकते हैं, मंगा सकते हैं। सो थैंक यू गाइज। सो गाइज ये रही फुटबॉल कैपेसिटी मतलब किपस्टा की, और ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी की फुटबॉल है। आपको मैं दिखा देता हूँ अच्छे से, ये देख लीजिए। इसकी जो अनबॉक्सिंग है यहीं पे मैं ख़त्म करता हूँ। अगर आपको ये फुटबॉल खरीदनी है तो आप इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और ये बहुत ही अच्छी फुटबॉल है, क्वालिटी फुटबॉल है बिल्कुल। और इसका जो कवर है काफ़ी अच्छा है, मैंने आपको बता दिया, सब सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। 700 इसका प्राइस है। तो गाइस अगर आपको ये मंगानी है फुटबॉल तो आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं ऑनलाइन, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। सो गाइस आज के वीडियो में इतना ही। इफ लाइक आवर वीडियो देन सब्सक्राइब आवर चैनल, शेयर आवर वीडियो एंड hit the bell icon guys।